ये कोई पौधा नहीं है। ये एक छोटा सा जानवर है और इसकी खासियत आपको हैरान कर देगी। इसे कहते हैं लीफ शीप सी स्लग। समुद्र का एक बेहद अनोखा जीव। दिखने में यह बिल्कुल छोटे हरे पत्तों जैसा लगता है, इसलिए इसे लीफ शीप कहा जाता है। लेकिन इसकी सबसे खास बात है, यह सिर्फ खाता ही नहीं बल्कि खाने से ऊर्जा भी बना लेता है। यह छोटे छोटे शैवाल खाता है और उनके अंदर मौजूद क्लोरोफिल को अपने शरीर में स्टोर कर लेता है। यानी यह जीव कुछ हद तक पौधों की तरह ऊर्जा बना सकता है। समुद्र की दुनिया में ऐसी क्षमता बहुत ही दुर्लभ होती है। प्रकृति में आज भी ऐसे चमत्कार छिपे हैं जो हमें हैरान कर सकते हैं।